Yes, Inderjeet, can you hear me? Yes, Anirudh. Yeah. Thank you so much. And thank you, everyone. So good evening to all. I, Inderjeet Kaur Bamra, welcome you all on behalf of GEPA, that is Global Entrepreneurs and Professionals Association, on day 5 of our certificate course on registration of NGOs under various laws. So let's have a brief introduction of our association once again. Global Entrepreneurs and Professionals Association. It is a non-government and not-for-profit organization, and we are working as a catalyst in serving the society at large and professionals, promotions of various industries, trade, and entrepreneurship. And GEPA is founded by CA Anirudh Tiwari ji with a vision to serve the society with the help of connecting young brains, dynamic professionals, entrepreneurs, and large students group together. And we at GEPA always stay a step ahead in terms of professional development and strive to help professionals and entrepreneurship to comprehend and implement various laws and procedures by organizing webinars, workshops, and trainings. So GEPA welcome you all for membership also, and we have 3 types of membership. First one is ordinary member, and second one is executive member, and you can also join us as a corporate associate. So those who want to become a member can contact us and visit our website www.gepaglobal.in. So moving towards our today's session, last day of our certificate course, I would like to invite our president, CA Anirudh Tiwari ji, for the opening remark. Thank you so much, Inderjeet ji, for beautiful introduction of GEPA, Global Entrepreneur and Professional Association. As you said, it's an organization, it's an association of entrepreneurs, professionals, students, and people at large. So we all come together, we join hands to add some value to the nation, add some value to the society, add some value to our professionalism. And yes, we are always a step ahead to try to do something which can add some value to the students as well. जैसा कि हमने आपको बताया था कि हमारे 4 विंग हैं, तो हम रेगुलर यही कोशिश करते हैं कि जो हमारे मेंबर्स हैं, जो सोसाइटी में लोग हैं, उन सब के लिए हम कुछ ना कुछ जो हमसे बन सकता है हम जरूर करें. और इसी दिशा में हम रेगुलर, चाहे वो कॉन्फ्रेंस हो, चाहे वो वेबिनार्स हो, चाहे वो फिजिकल मीटिंग्स हो, ये रेगुलर हम करवाते रहते हैं. और ये जो 5 डे सर्टिफिकेशन कोर्स था, ये हमने इनिशिएट किया. हमारे टीम मेंबर्स एक तरुण जी हैं, अजय जी हैं, उन्होंने काफी मेहनत की, इंदरजीत, निहारिका, सो ऑल द टीम मेंबर्स हैड पुट अ ग्रेट एफर्ट टू मेक दिस हैपन. और हमने ये 5 डेज का सेशन ऑर्गेनाइज किया, और इतने अच्छे तरीके से हमने इसको स्ट्रक्चर किया था कि अगर आपको एक एनजीओ, एक एनपीओ स्टार्ट करना है, तो स्टार्ट करने से लेके उसकी पूरी कंप्लायंस, रेगुलर कंप्लायंस, उसकी फंडिंग, उसके डोनेशंस, रजिस्ट्रेशन, अप्रूवल, सारी चीजें कैसे कवर की जा सके. तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए हमने इसको स्ट्रक्चर किया, जिसमें पहले दिन हमने ये समझा कि एक एनजीओ का फॉर्मेशन कैसे होता है, किस टाइप का एनजीओ आपको चूज करना चाहिए. मित्तल साहब ने बहुत ही अच्छे तरीके से सबको कन्विंस किया कि आपके लिए क्या बेहतर है. सेकेंड डे में तरुण जी हमारे साथ थे, और तरुण जी ने हम सबको यह समझाया कि अगर आपने एक एनजीओ बनाया है, चाहे वो ट्रस्ट फॉर्म में है या सोसाइटी फॉर्म में है या सेक्शन 8 कंपनी है, उसके बाद आपको इनकम टैक्स से रिलेटेड किन किन तरह के रजिस्ट्रेशन की जरूरत पड़ती है, चाहे वो 80G हो, 12AA हो, या फिर 23AC हो, किस तरह के रजिस्ट्रेशन आपको कराने पड़ेंगे, कितना टाइम लिमिट आपको अलाउड होगा जिसमें आपको वो करवाना होगा, या री रजिस्ट्रेशन है तो वो कितने टाइम में आपको करवाना होगा. बहुत ही डिटेल में हमने इसकी भी चर्चा की. इसके बाद नेक्स्ट डे हमारे साथ मधुकर हीर गंगे सर थे, जो कि अपने आप जीएसटी के बहुत बड़े योद्धा हैं, मास्टर हैं, और उन्होंने हमें बहुत ही डिटेल में समझाया कि आपका जो एनजीओ है, किस केस में आपके ऊपर जीएसटी की लायबिलिटी आ सकती है. और साथ में उन्होंने हमें प्लानिंग भी समझाई थी कि हम जीएसटी के परव्यू से कैसे बाहर भी रह सकते हैं. हमारे ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन करेंगे, हमारी एक्टिविटीज डिफाइन करेंगी कि हम जीएसटी के परव्यू में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं.
इसके बाद फोर्थ डे में मुनीश शर्मा जी थे, जितेंद्र जिंदल जी हमारे साथ थे, जिसमें हमने ये डिस्कस किया कि सीएसआर प्रोविजन क्या कहते हैं, किन कंपनीज को सीएसआर के प्रोविजन मैंडेटरी अप्लीकेबल है। एज ए एनजीओ, एज ए एनपीओ अगर हम अपना करियर भी बनाना चाहते हैं, सोशल ऑडिट कर सकते हैं या एक फंडिंग को मैनेज करना, और सीएसआर एक्टिविटीज के अंदर कौन कौन सी एक्टिविटी आती है, शेड्यूल 7 में कौन सी एक्टिविटीज मेंशनड है, और उन एक्टिविटीज के कंप्लायंस में हमने अपनी सीएसआर फंडिंग की है या नहीं की है, इसकी पूरी कंप्लायंस की डिटेल हमने कल के दिन समझा था। आज लास्ट डे है, बट इसमें बहुत ही ज्यादा नॉलेज आज हमें मिलने वाला है, क्योंकि हमने अभी जो फंडिंग की बात की वो एक इंडिया के लेवल की, नेशनल लेवल की फंडिंग की बात की। आज हम बात करेंगे इंटरनेशनल फंडिंग की, कि अगर आपको फॉरेन कंट्रीज से, अगर आपको विदेश से पैसे को एज अ डोनेशन एक्सेप्ट करना है या लेना है, तो आप किस केस में एक्सेप्ट कर सकते हैं। क्या आपको 3 साल का एनजीओ होना मैंडेटरी है या नहीं है, 3 साल के बाद भी कौन से आपको क्या 10 लाख या 15 लाख का जो मिनिमम स्पेंडिंग है, जो एप्लीकेशन ऑफ फंड है, क्या वो आपको दिखाना है या नहीं दिखाना है, आपको ऑडिट करवाना मैंडेटरी है या नहीं है। तो एफसीआरए से रिलेटेड जो रजिस्ट्रेशन है, जो कंडीशंस है, जो एलिजिबिलिटी है, जो कंप्लायंसेस है, ये सारी डिटेल आज हम चर्चा करेंगे, जिसके लिए हमारे स्पीकर, गेस्ट स्पीकर वेद मित्तल जी हमारे साथ हैं, और उसी के साथ में हमारे मेंटर इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया की 7th term में सेंट्रल काउंसिल मेंबर श्री डॉक्टर राजकुमार अडोकिया जी हैं, जिनका अगर मैं इंट्रोडक्शन अगर बोलूंगा तो वो सूर्य को दिया दिखाने जैसा ही होगा, क्योंकि सर ने 300 से ज्यादा तो किताबें लिखी हैं, और ही ऑलवेज ऑलवेज इंस्पायर एंड ऑलवेज मोटिवेट यंगस्टर्स टू कम अहेड। और वो ये बोलते हैं कि आपको अगर किताबें लिखनी है, आपको एज ए स्पीकर अगर आगे बढ़ना है, बिजनेस बढ़ाना है, सो कम विद मी, आप बताओ हम क्या सपोर्ट कर सकते हैं, चाहे वो इंस्टीट्यूट में रहें या इंस्टीट्यूट से बाहर, उन्होंने पर्सनल कैपेसिटी में जितना हो सकता है सभी के लिए करते रहते हैं। तो आज अडोकिया सर से भी हम समझेंगे कि एफसीआरए और एनजीओ या ट्रस्ट के लिए किस तरह की फंडिंग हम ले सकते हैं, क्या उनके प्रोविजन होंगे, क्या उनके बेनिफिट्स होंगे। तो मैं हार्दिक स्वागत करता हूं राजकुमार अडोकिया जी का, वेद मित्तल जी का, राजीव सबरवाल सर का, अमित गोयनका जी का, जितेंद्र जिंदल जी का, मनोज मलिक जी का, और भी जितने पार्टिसिपेंट्स हमारे साथ जुड़े हैं, आप सभी का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा, और तहे दिल से आपका धन्यवाद है सर कि आपने कंसिस्टेंटली हमारे साथ आप जुड़े रहे, और आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम कोशिश करेंगे बहुत सारी लर्निंग प्रैक्टिकल चीजों को सीखने का, तो ज्यादा समय ना लेते हुए ओवर टू इंद्रजीत, प्लीज टेक इट फॉरवर्ड। थैंक यू सो मच। थैंक यू अनिरुद्ध। So let's start our today's session with a brief introduction of our today's speaker, CA Shri Ved Mittal ji. Shri Ved ji is a veteran in the profession with an experience of more than 25 years in the practice. He is an alumnus of the Aligarh Muslim University. As our course is on NGO NPO, Shri Mittal ji is having very relevant expertise in this area. He is a visiting faculty of the Institute of Chartered Accountant of India for a course on the NPO. And apart from this, Mittal ji is a qualified forensic auditor and enrolled independent director. And with wide range of his experiences and understanding of the corporate world, and as well as applicable relevant provisions, today Mittal sir will be delivering his words of wisdom on the relevant topic. And I, on behalf of entire audience and GEPA, welcome you sir for your deliberation. Welcome sir. So we'll start with Adukia sir, and then we'll take detailed discussion on the FCRA topic with Ved Mittal ji. So first we'll start with Adukia sir. Over to you sir. Thank you Anuruddha, and congratulations for all the activities. Thank you sir. Thank you so Greetings much. To Rajiv ji, Ved Mittal ji, Indrajit, Niharika, and all the participants. I will take a few minutes and share my ideas. There may be some, you know,
overlap of what has been talked in last 4 days, but I would like to share my ideas, and I want to assure you that it will give a lot of value addition. And with this, I have made a small PPT, and I'll show you 2-3 websites which gives a lot of information on on the charitable sector. I have titled this PPT as a overview of encyclopedia on NGO, which is called the third sector of the economy. Now, the other two sectors are private sector and public sector. NGO is called the third sector of the economy. And then the CSR is relevant because CSR can be done only through the charitable trust, Section 8 company, or a registered society. Under rule 4 of the company's CSR policy rules, if a company forms a Section 8 company, charitable trust, or a society, immediately that can do CSR activities. Otherwise, other trust, Section 8 company, or societies, they need 3 years track record. And the charity is a very old concept. It is there in Rig Veda. It is there in Bhagavad Gita in chapter 17. There's a 20, verse 20, which talks about charity, that without expectation, without, it is there in Quran, Bible. And in the constitution, in 7th schedule, we have a 3 list, list 1, list 2, and list 3. So it is a concurrent topic. It is in the entry 28 of constitution. And in list 2 also, under entry 32, there is a mention about the societies which are by the state government. Then CSR provision is in section 135 and 7th schedule. There are 12 items. United Nations have listed 17 sustainable development goals which are to be achieved by each country by 2030. So that also has a lot of emphasis on charitable activities. Normally these NGOs are of 4 types: trust, societies, and Section 8 companies, and non-trading corporations. Very few states have like Maharashtra, MP, they have a non-trading corporation act, which is similar to a company under Companies Act. I think factors to select type of organizations, we have seen if it is closely monitored, we should go for a trust. So, and if it is, election system, we want contribution, we should go for a society or Section 8 companies. And the trust is a common law subject. Very few states out of 28 states have a state trust law. Like we have a Rajasthan Trust Act, MP Trust Act, Karnataka Trust Act, Maharashtra. But if there is no trust legislation in the state, trust is a common law subject, which means an obligation. So there is a settlor or author, there are trustees, there is a trust property, and there are beneficiaries. So normally trust, we have a private and public trust. Trust can also be created by will. Both charitable trust as well as a private trust. And societies, we have a Society Registration Act 1860. In the WhatsApp group, I have posted a few Bayer Act legislations. Then there is an opportunity of social audit,
social audit is a non-financial audit which measures the benefit out of the spending. So suppose if we give a donation for education in a particular colony, so how many children took the benefit of the education? What are their standing after they have got the education? Then there is a concept called SROI, social return on investment. And there is a standard of ISO 26000, which talks about corporate social responsibility. FCRA, Ved Mittalji will be doing in a great detail. We have a new legislation, Foreign Contribution Regulation Act 2010, which replaces FCRA 1976. And it's a very interesting law. Ministry of Home Affairs manages the trust registered under FCRA because of a security issue. Suppose a country like Pakistan, if it gives a foreign contribution or some other country, they may try to extract some sensitive information from our country. The income tax provisions we have seen, GST, FEMA, PMLA. One subject which I would like to cover in detail is how to develop practice. See, this I have put in my slide also, and maybe a relevant. Everything in this world happens twice. First in our mind, whatever, like you are in this webinar because you thought that you will get value out of your time. The money may be a small part. So, and second, when it happens in the reality, like this webinar, on the part of the organizers also happens at two times, because first they thought that they will have the webinar. And so the mind is everything. What you think, you become. So, and how to charge, like, you know, FCRA registration, the charges can be from 2 lakhs to 5 lakhs. For a society, trust, Section 8 companies, one can charge 50,000 to 1 lakh, depending on who is the settler, the amount of money. There are a lot of litigation also in the trust when there are properties in the trust, immovable properties. This is, you know, some statistics of CSR spending. So currently, last year, the spending was less, 8,000 crore, but if you have seen 25,000 crores. This I have covered. The Indian Trusts Act 1882 is preamble itself, you know, says it applies to the private trust and not to the public trust. This I have covered, author of. And the drafting is very simple, you know, like if we Google out, we may get certain specimens of the document which we want to draft. I would like to show you some websites which are very relevant. One is FCRA online services, which perhaps Vedji also will cover. There is a dashboard on this website. This is on the Ministry of Home Affairs. They govern it. So this dashboard gives, you know, what are the total FCRA associations. There are 16,880. And they also say that 20,675 are cancelled as on today. And 12,529, their registration is expired. And then they have given the state-wise list. So Delhi, we have 2,877. In Maharashtra, and we have the details available on this website of various act. So this is one. The second most important, so fcraonline.nic.in. The second website which I would like to show is NGO Darpan.
This is a very, very interesting website. It is developed by Niti Aayog, and it gives the whole statistics like NGO state-wise. So there are total, I'll just go to earlier. There are 131,000 NGOs which are enrolled with NGO Darpan. And there are 53 participating departments which gives the donation, there are certain schemes. So if I want to develop the work, there are details available of those NGOs which are enrolled. And if I write an email to them or a letter to them saying that we provide these services, there is no violation of any code of ethics, because there are three clauses, in the first schedule, clause 5, clause 6, and clause 7. The clause 5 says securing the business, clause 6 says soliciting the business, and 7 says about advertising. So when I write to them, there is no violation of code of ethics. So then they have given NGO sector wise. So animal husbandry, agriculture, how many are there? So when we want to do the practice or the CSR application, and then they have given the apply for the grant. So there are, about 30 ministries where there are schemes, say Department of Chemicals, and so this will take to that particular website. There are blacklisted NGOs. So there are a few NGOs who are blacklisted. So this is very interesting website, and I would like those who are interested, they must spend some time every day, maybe half an hour on this NGO Darpan. Then, on United Nations, there are 17 sustainable development goals. Each country does the spending on this. These are the 17 goals. No poverty, zero hunger, good health, quality education, gender equality. Then I have shown this as a charity commissioner. Each state where there is a law, we have a charity commissioner office for registration of the trust. So if there are any queries, I would like to take up the queries before Vedji addresses with the permission of organizers. Vedji is also my guru, whenever I want to learn something on, this was, I think in 2014, when my earlier tenure, this is my second inning in the Central Council. I was for 18 years, 1998 to 2016, six terms. Because the three-term restriction came after my three terms were over, and those were prospective. So we had started a certificate course on NPO, certificate course on CSR, the two separate courses we had started. And Vedji was a faculty there at that point of time, and there were many others. So that was a good initiative. I think that course is still on, and I am back in the council. So we will revive with full force. Both CSR course is on. CSR, I have done two certificate courses from Institute of Company Secretaries and Chartered Accountants. And IGNU has started MA Masters in CSR. I have enrolled for that also. So those who want to learn more, there are enough number of online courses. The COVID, the blessing of a COVID is a digital use. All these were there earlier also, because maybe for last
30 years the digital facilities are available, but COVID taught us how to do an online webinar. Anurudh and myself, we did few webinars when the COVID started on 24th March 2020. And so are there any queries? I'm seeing some query. I'll take from the last. There's a inspired with the number of degrees. Degree taking is very easy. Those who want to do a course, I can tell you, I do 6 to 7 courses in a year without affecting my practice, without affecting my time for the family. This election, when I contested, this was digital election. So I created YouTube channel and all social media platform, Facebook, LinkedIn. And I have created a YouTube video, unlimited time. One on unlimited enthusiasm, how to have a self. Then, you know, there is another question. Can I do practice in FCRA? 100%. FCRA is such a lovely law. You know, this Bayer Act rules, everything comes in 90 pages. All the forms, everything, the amendment. So by these Bayer Acts, you know, which are latest Bayer Acts. So this should be the starting point to read. Then there are YouTube videos, there are commentaries. There are friends like Ved Mittal. So, because if any doctor tells a patient, you know, that I'm doing a first operation on you and I will give you 20,000, you don't pay me anything. Whether we will get operated from such a doctor, the answer is no. So when you talk to the client, you know, this question comes whether knowledge first or client first. It is always a knowledge first. Because when we talk to the client, nowadays clients are very smart. They have read the website, they have read FCRA online, they have read other provisions. So when we talk to them, you can take time. If the client phones you, you say, please come after 2 days. I have some other meetings. And the 2 days you talk to Mr. Ved Mittal, you read Bayer Act, you go through FCRA online, you go through other Google write-ups, and that is the way I start practice. I normally start a practice with the subject which I have not read at all. Now on data privacy. So I start reading when the committee is formed, the draft bill is there, bill is introduced. Niti Aayog is so vast. What in particular we should look? I said you don't go to, I'll show the website again. It is not a Niti Aayog which you are seeing. You are seeing a separate website, which is called ngodarpan.gov.in. And this website, NGO Darpan, is only on charitable trust, only on NGO. Because internationally, this is called non-government organization, NGO. And, you know, never use the word that this is vast. Because mind will accept what you tell to the mind. You have to tell mind it is very easy. Is there any panel? No, there is no panel. Want to ask on FCRA 4, FCRA annual return? Ved Mittalji will talk about this. Then I'm just seeing the FCRA online service. Can someone share the website he's talking about, please? I'll be putting a PPT in the WhatsApp group. And nowadays, you know, website name we need not remember. Just type what we want. And the Google or search engine will give you that website. Maybe, you know, so many others think Google will give you, which we have not thought of and which may be relevant. So I think these were the queries. Let me share my
PPT once again. I'll take maybe few minutes more, Anirudh, with your permission and permission of Ved. See, I have created a list of opportunities in non-traditional areas, like some website I have given. I would like to just give an insight into that. And I have given this website list in one of the slides, NGO Darpan, Ministry of Home Affairs, the National Trust, NGOsIndia.com, Charity Maharashtra, Rajasthan Charity Commissioner website, then MP government, then Karnataka, FCRA online, NGO Darpan, CSR. So here I have listed out about 45 opportunities, which are totally in the, you know, non-traditional area. Traditional area, I call them the income tax, GST, and audit. These three are the traditional areas. So I'll stop here. Over to organizers. Thank you so much, Rajkumar Adukya ji, for sharing your vast knowledge on the topic, and very thankful from all the participants and all the GEPA team members. Thank you so much, sir. And now I would like to invite our speaker for FCRA topic, Ved Mittal ji. Welcome, sir. Visible ho rahi hai PPT? Yes, sir. Please play it in presentation mode. Okay. Thank you very much. First of all, thank you to Anudwiji and all office bearer of the GEPA. And thank you our, we can say our mentor, Sri Rajkumar Adukya ji, who really given this opportunity to me at the time of the 2011, I think, in the chairmanship of the chairman, of the Adukya ji, first time ye NPO certification course has been started by the CA Institute, and I was the one of the student on that particular this certification course. And after the discussion with the chairman Sri Adukya ji on that time, to Adukya ji proposed and really compelled to me to give your deliberation in this area. So on that time, really for this this opportunity and for their inspiration, now I am presently with your friend. So, dosto, as per the our discussion today, FCRA, we will discuss overview. What is the overview about FCRA? जब हम FCRA practice करते हैं, तो हम किन-किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए? सबसे पहले हम एक स्लाइड देखते हैं कि आज की डेट में व्हाट इज द प्रेजेंट स्थिति ऑफ द एफसीआरए. द टोटल रजिस्ट्रेशन इज 50,084, मतलब 50,000 रजिस्ट्रेशन अब तक एफसीआरए में हुए हैं. आफ्टर द 2014 जब से मोदी गवर्नमेंट आई है, उसके बाद द सिनेरियो हैज बीन चेंज. रीजन बीन, अब आप देखें, दिस इज द पोजीशन एट ए ग्लांस, मैंने कल ही निकाली थी. एक्टिव केस है 16,886, कैंसिल केस है 20,675, एंड विदहेल्ड केस है 12,523. मींस जो लास्ट सन 2014 के बाद जो हमारे नंबर ऑफ कैंसिल और एक्सपायर्ड रजिस्ट्रेशन हुए, ये कहीं ना कहीं एक लॉ को थोड़ा सा टाइट करने की पोजिशंस में है. नो डाउट कंप्लायंस की पोजीशन में है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये गवर्नमेंट के निगाह में आ जा रहा था कि जो एफसीआरए का फंड आ रहा है वो हमारे एंटी नेशनल यूज हो रहा है, इंडिया में एंटी डेवलपमेंट यूज हो रहा है. तो इसके लिए इन्होंने कुछ कंप्लायंस को इतना टाइट कर दिया, जिसकी वजह से
कुछ ने तो रजिस्ट्रेशन अपने ही कैंसिल कर लिए खुद ही, कुछ गवर्नमेंट ने कैंसिल कर दिए, और ये जो एक्टिव केस है ये आज की डेट में एक्टिव केस है जिन्होंने सारी कंप्लाइंस पूरी की है। इससे पता लगता है कि अब हमारा जो FCRA का एक्ट है एट प्रेजेंट इतना टाइट पोजीशन में है। जब टाइट पोजीशन होता है तो एज ए प्रोफेशन हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी भी होती है। अब हम देखते हैं सबसे पहले कि FCRA में कौन कौन से फॉर्म किस किस चीज के लिए यूज में आते हैं। FC1 इंटीमेशन टू रिसीव ऑफ द फॉरेन कंट्रीब्यूशन बाय वे ऑफ गिफ्ट आर्टिकल सिक्योरिटी कैंडिडेट फॉर इलेक्शंस। यदि इलेक्शन में कोई भी, वैसे तो अब इसमें एलिजिबल पर्सन अलग होते हैं, एक इनिजिबल पर्सन होते हैं, तो कोई भी इलेक्शन पार्टी जो होती है वो डोनेशन नहीं ले सकती, लेकिन इलेक्शन के में अगर किसी भी तरह का कोई बाहर से कोई कंट्रीब्यूशन आया है तो FC1 फॉर्म में वी हैव टू इन्फॉर्म टू द FCRA। FC2 फॉर्म होता है एप्लीकेशन फॉर्म FCRA हॉस्पिटलिटी। जैसे हम देखते हैं कि अगर कोई जैसे कोई होटल्स है, होटल में किसी का कोई NR पर्सन आता है, वो किसी तरह की कोई टिप्स देता है या कोई अपना कोई और कोई डोनेशन वगैरह देता है या कोई उपहार देता है, तो इस तरह की एक्टिविटी जो वो FCRA हॉस्पिटलिटी में आती है। यदि वी हैव रिसीव एनीवन, चाहे अगर किसी इंडिविजुअल ने भी अगर कोई रिसीव किया हुआ है विद द प्रेस्क्राइब लिमिट से ज्यादा अगर उसने रिसीव किया हुआ है तो यू हैव टू इन्फॉर्म विद FC फॉर्म नंबर 2। नेक्स्ट है FC फॉर्म नंबर 3A एप्लीकेशन फॉर FCRA रजिस्ट्रेशन। FCRA का रजिस्ट्रेशन जो हम अप्लाई करते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक तो प्रायर परमिशन होते हैं, एक परमानेंट टाइप के होते हैं। प्रायर परमिशन में ये होती है कि जो कोई पर्टिकुलर किसी प्रोजेक्ट के लिए मैं एक अपना रजिस्ट्रेशन करा रहा हूँ, आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द प्रोजेक्ट वो मेरा रजिस्ट्रेशन अपना खत्म हो जाएगा। पर्टिकुलर टेन्योर के लिए या पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए जब मैं कोई रजिस्ट्रेशन कराता हूँ, इट इज कॉल्ड द प्रायर परमिशन। इसके लिए फॉर्म नंबर 3 में इन्होंने पार्ट दे रखे हैं, फॉर्म 3A, B, C। सी अपना हो गया एप्लीकेशन फॉर द रिन्यूअल। हम देखते हैं जो FCRA का रजिस्ट्रेशन जो मिलता है वो 5 साल के लिए मिलता है। अब ये इन्होंने 5 साल के जो कंसेप्ट है वो इनकम टैक्स में भी सेक्शन 12AB में ला दिया है। तो ये जो अभी कंसेप्ट लाए हैं 12AB से, ये FCRA से लाए। FCRA में शुरू से ही 5 साल का था, 5 साल के बाद में फिर हमें बिफोर 6 मंथ हमें हर साल रिन्यूअल कराना पड़ता है। तो जो रिन्यूअल होगा वो फॉर्म नंबर FC 3C में होगा। ना होता FC 4 इंटीमेशन एनुअल रिटर्न। ये जो हमारा एनुअल रिटर्न फाइल होता है जिसकी लास्ट डेट 31 दिसंबर होती है, ये एनुअल रिटर्न में अब पूरी इन्फॉर्मेशन जाती है कि पूरे साल में आपने क्या क्या FCRA का अमाउंट रिसीव करा है, उसका क्या यूटिलाइजेशन है, ये सब डिटेल्स पूरी जाती है। देन FC 6 से इंटीमेशन चेंज ऑफ द नेम एंड एड्रेस ऑफ द स्टेट इन द एसोसिएशन। यदि आपने किसी तरह का कोई नाम चेंज किया हुआ है तो FC 6A में। 6B में चेंज इन नेचर एम ऑब्जेक्टिव एंड रजिस्ट्रेशन। 6C में इंटीमेशन चेंज ऑफ द डेजिनेटेड बैंक ब्रांच। बैंक जब अभी आपने देखा होगा कि अब इन्होंने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कंपलसरी कर दिया है कि जो भी आपके FC के अकाउंट हैं वो सारे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खुलेंगे। जिन लोग उसके बाद में जो इंटीमेशन सबने फाइल की होगी वो FC 6C में फाइल की होगी। 6D इंटीमेशन ओपनिंग एंड एडिशनल यूटिलाइजेशन। लॉ में क्या है कि हम एक से ज्यादा भी बैंक अकाउंट खुलवा सकते हैं FC के लिए। FC मीन्स फॉरेन कंट्रीब्यूशन के लिए, तो जो भी हमारा फॉरेन कंट्रीब्यूशन का आता है उसके लिए एक सेपरेट अकाउंट खुलता है। वी कैन मेट मोर देन वन सेपरेट अकाउंट भी खोल सकते हैं, तो उसके लिए फॉर्म नंबर 6D। एंड 6E इंटीमेशन चेंज इन ओरिजिनल की मेम्बर ऑफ द एसोसिएशन। क्योंकि जब हम रजिस्ट्रेशन करते हैं तो रजिस्ट्रेशन के साथ में हमें जो हमारे की मेम्बर हैं उनकी पूरी लिस्ट जाती है कि कौन कौन है। अब तो उनके आधार कार्ड भी कंपलसरी हैं। यदि कोई की पर्सन में कोई चेंज होता है तो वी हैव टू इन्फॉर्म विद इन 30 डेज टू द इन FC फॉर्म नंबर 6E। नाउ द क्वेश्चन इज हु कैन रिसीव फॉरेन कंट्रीब्यूशन। फॉरेन कंट्रीब्यूशन कौन रिसीव कर सकता है। एनी पर्सन कैन रिसीव फॉरेन कंट्रीब्यूशन सब्जेक्ट टू द फॉलोइंग कंडीशन। एनी पर्सन मीन्स इंडिविजुअल भी चाहे तो एक फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव कर सकता है, HUF भी कर सकता है, ट्रस्ट सोसाइटी, सेक्शन 8 कंपनी सब कर सकती हैं, लेकिन सबकी एक अलग अलग लिमिटेशंस हैं। इट मस्ट बी डेफिनेट कल्चर, इकोनॉमिक, एजुकेशनल, रिलीजियस एंड सोशल प्रोग्रामिंग। जो भी ऑर्गेनाइजेशन, जो भी इंस्टीट्यूट रिसीव करेगा वो कहीं ना कहीं इस एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो। इट मस्ट बी ऑब्टेन FCRA रजिस्ट्रेशन, प्रायर परमिशन और सेंट्रल गवर्नमेंट। मतलब केवल वही रिसीव कर सकता है FCRA का
डोनेशन कंट्रीब्यूशन जिसके पास में एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, मींस पहले मेरे पास में रजिस्ट्रेशन होगा तब मैं रिसीव कर सकता हूं। कुछ केसों में हमने देखा है कि लोग बाग पहले एफसीआरए का रिसीव कर लेते हैं उसके बाद में फिर वो रजिस्ट्रेशन लेते हैं। इट इज ए रॉन्ग प्रैक्टिस। पहले वी हैव टू अप्लाई एफसीआरए रजिस्ट्रेशन, एफसीआरए रजिस्ट्रेशन आ जाता है उसी के बाद ही हमें एफसीआरए कंट्रीब्यूशन रिसीव करना चाहिए। इट मस्ट बी नॉट बी प्रोविडेड अंडर सेक्शन 3 में कुछ प्रोविजन पर्सन दिए हुए हैं जो एफसीआरए को अमाउंट रिसीव नहीं कर सकते। कभी कभी बड़ा क्वेश्चन आता है कि अगर मैंने किसी नॉन रेसिडेंट पर्सन से कोई एफसीआरए रिसीव किया हुआ है क्या वो एफसीआरए के अंडर में आता है या नहीं आता? आंसर इज नो। अगर कोई इंडियन है, नॉन रेसिडेंट है, इंडिया के बाहर बैठा हुआ है, अगर उन्होंने मुझे किसी भी बैंकिंग चैनल से मुझे कोई एफसीआरए दिया हुआ है, मींस कंट्रीब्यूशन, फॉरेन कंट्रीब्यूशन दिया हुआ है, तो वो फॉरेन कंट्रीब्यूशन एफसीआरए की कैटेगरी में नहीं आता है। देखिए, कंट्रीब्यूशन मेड बाई सिटीजन ऑफ इंडिया लिविंग इन अनदर कंट्री मीन नॉन रेसिडेंट इंडियन फ्रॉम इज पर्सनल सेविंग थ्रू द नॉर्मल बैंकिंग चैनल कैन नॉट ट्रीटेड एज ए फॉरेन कंट्रीब्यूशन। However, while accepting any donation from the NRI, it is advisable to obtain his passport detail to ascertain that he or she actually of an Indian citizen. अब Indian citizen ये कैसे तय होगा? It is only by the proof of passport. मतलब अगर किसी NRI से आप कोई donation ले रहे हैं, आपके पास में FCRA का registration नहीं है, कोई issue नहीं है, क्योंकि अगर किसी NRI से कोई भी donation receive हुआ है, वो FCRA की purview में नहीं आता है। लेकिन इट इज एडवाइजेबल, क्योंकि आपको प्रूफ करना है कि ये एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन प्रूफ में नहीं आता, इसके लिए आपको उसका पासपोर्ट की कॉपी अपने पास में रखनी चाहिए, क्योंकि पासपोर्ट की कॉपी से ही प्रूफ होगा कि ये एनआरआई है या नहीं, डोनर एनआरआई है या नहीं। व्हाट आर द एलिजिबल क्राइटेरिया टू ग्रांट द रजिस्ट्रेशन? अब आता है कि रजिस्ट्रेशन मुझे लेना है तो मेरे पास में क्या क्या क्राइटेरिया है। अब एनआरआई जो मेरा एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन जनरली इंडिविजुअल एचयूएफ वगैरह नहीं लेते हैं, जो मिलता है वो जैसे हम देखते हैं एनपीओ को एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करते हैं, सोसाइटी 1860 की हो या ट्रस्ट हो या सेक्शन 8 कंपनी हो, ये जनरली इन्हीं लोगों ये ही इंस्टीट्यूशन ही एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन अप्लाई करते हैं और 3 साल की कम से कम उसकी बैकग्राउंड हो, मतलब 3 साल पुराना हो और टोटल एक्सपेंडिचर उसका 15 लाख कम से कम चैरिटेबल एक्टिविटी में उसका खर्च हुआ हो। पहले लिमिट 10 लाख थी, अब इन्होंने लास्ट ईयर लिमिट बढ़ाकर 15 लाख कर दिया। मिनिमम 15 लाख का आपका एक्सपोजर हो, 3 साल आपकी पुरानी हो, तभी आप एफसीआरए के रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर मेरे 3 साल से कम है तो अब उसमें सिचुएशन आती है कि जैसे मैंने कहा 2 तरह के रजिस्ट्रेशन होते हैं, प्रायर परमिशन के लिए 3 साल की एक्टिविटी की रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है, क्योंकि प्रायर परमिशन में केवल हम पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई करते हैं, मेरा प्रोजेक्ट खत्म हो गया उसके बाद में परमिशन इज फिनिश खत्म हो जाएगी। तो अगर मैं जो रेगुलर मुझे अप्लाई करना है तो मेरा एनजीओ जो है वो 3 साल पुराना होना चाहिए और मिनिमम उसका एक्सपोजर 15 लाख का होना चाहिए। इस 15 लाख में किसी भी तरह का कैपिटल एक्सपेंडिचर नॉट इंक्लूड, प्योरली चैरिटेबल में आपका खर्चा होना चाहिए। अब उसके बाद में हम देखते हैं कि सितंबर 2021 में बहुत सारा चेंज आया एफसीआरए के उन्होंने पूरा कंसेप्ट ही चेंज कर दिया। यह हमें बहुत जरूरी है कि क्या क्या चेंज आए हैं, क्योंकि जब तक ये चेंज, अब इन्होंने क्या कर दिया कि सारी चीजें सेल्फ डिक्लेरेशन में लेने लगे। अगर हम एफसी फॉर्म भी यदि हम देखेंगे तो बहुत सारा उन्होंने वाइट कर दिया, हर एक सारी की सारी जो रेस्ट्रिक्शन थी, जो भी इंफॉर्मेशन थी वो उन्होंने सेल्फ एक्सप्लेनेटरी उन्होंने ले ली है। अब जो हमारे चेंजेस आए हैं वो हम देखते हैं क्या क्या चेंज आए हैं। सबसे पहले जब अब क्या था, पहले पॉलिटिकल पार्टी वर्ड था, अब उन्होंने लिख दिया कि एक्टिव दे पार्टिसिपेट, अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर एक्टिव पार्टी पॉलिटिक्स करता है तो उसको भी इन्होंने पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन में ले लिया। सपोज कोई एनजीओ है, उसका काम ही पार्टी पॉलिटिक्स करना है और वो एफसीआरए ले रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट ने ये देखा काफी केसों में कि जो एनजीओज, जो अगर कोई
सपोज कोई इंडिया में कोई डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट चल रहा है, तो आपने देखा होगा कि तरह तरह के एनजीओ आके खड़े हो जाते हैं, उस प्रोजेक्ट को मना करते हैं। तो उन्होंने देखा कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये पार्टी पॉलिटिक्स करने लगे हैं, तब उन्होंने ये पार्टी पॉलिटिक्स वर्ल्ड और जोड़ दिया। यदि कोई एनजीओ एक्टिव पार्टी पॉलिटिक्स करता है तो उसको उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन में ऐड कर लिया। मीन जैसी पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन में ऐड कर दिया तो वो ऑर्गेनाइजेशन एफसीआरए का डोनेशन नहीं ले सकता, तो उन्होंने एक वर्ल्ड ऐड कर दिया। 3 ईयर स्पेंडिंग लिमिट जैसे 10 लाख थी अब 15 लाख कर दिया। नेक्स्ट, ऑन द एक्सपायरी ऑफ द वैलिडिटी ऑफ एफसीआरए सर्टिफिकेट द ऑर्गेनाइजेशन नाइदर रिसीव कंट्रीब्यूशन और नॉर यूटिलाइजेशन। जैसे क्या होता था पहले कि मैंने एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन अप्लाइड कर दिया, अप्लाइड करने के बाद 6 महीने 1 साल तक नहीं आया तो इंस्टीट्यूशन क्या कर लेते थे, वो एफसीआरए का डोनेशन ले लिया करते थे। बाद में उनका एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन सपोज कैंसिल हो गया तो उसमें फिर पेनल्टी प्रोविजन लग जाते थे। अब उन्होंने कह दिया जब तक आपके पास में एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन नहीं आ जाता, आपके हाथ में नहीं आया था, अप्लाइड इज अ डिफरेंट इशू, जब तक आपके हाथ में नहीं आ जाता तब तक आप किसी भी तरह का एफसीआरए का फंड नहीं ले सकते। ये उन्होंने फर्दर चेंज किया हुआ है। इफ द एप्लीकेशन फॉर द रिन्यूअल इज नॉट रिसीव, सेम इशू, मैंने एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन है और एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन मेरे पास 5 साल का है, लो ये कहता है कि बिफोर द 6 मंथ आपको दोबारा रिन्यूअल के लिए फाइल करना है, और रिन्यूअल के लिए मैंने फाइल कर दिया, और फाइल करने के बाद जब मेरी डेडलाइन खत्म होगी, सपोज मेरी डेडलाइन थी 31 मार्च 2021 तक, मेरे 5 साल मेरे कंप्लीट हो गए और मैंने 6 महीने पहले अप्लाई कर दिया, तो 6 महीने अप्लाई करने के 31 मार्च 21 के बाद यदि मेरे पास में रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल होके नहीं आया तो 31 मार्च के बाद मैं कोई भी डोनेशन नहीं ले सकता जब तक मेरे पास में रिन्यूअल ना आ जाए। ये उन्होंने अब चेंज कर दिया। मैंडेटरी फंड इज डिटेल, जैसे मैंने कहा बीच में कि अब जितने भी बैंक अकाउंट हैं एफसीआरए के वो सब आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खोलने कंपल्सरी कर दिए हैं, अदर बैंक में सारे बंद कर दिए, आपके जितने भी एफसीआरए के अकाउंट हैं वो एसबीआई में रहेंगे। द फीस एंड ग्रांट ऑफ द प्रायर परमिशन एंड रिन्यूअल ऑफ द रेजिडेंस शैल बी इन ₹5,000 एंड द न्यू, इन्होंने फीस बढ़ा दी कि आपको यदि इसकी प्रायर परमिशन की है तो 5,000 की फीस है और नए रजिस्ट्रेशन की फीस है तो 10,000 है। ए न्यू ऑनलाइन FC7 में क्या, इन्होंने पहले क्या था, यदि मेरे पास में कोई रजिस्ट्रेशन है तो मैं मेरे पास में अगर मैं सरेंडर करना चाहूँ तो कोई ऑप्शन नहीं था मेरे पास। अब इन्होंने FC7 एक नया फॉर्म ला दिया, यदि आप सीओ मोटिव अपने आप को सरेंडर करना चाहते हैं, अपना नंबर सरेंडर करना चाहते हैं तो FC7 फॉर्म भर के आप अपने FCRA का रजिस्ट्रेशन सरेंडर कर सकते हैं। उसके बाद में था ऑफिस बियरर की लिस्ट में, पहले ऑफिस बियरर जितने होते थे सबका गवर्नमेंट के पास डाटा नहीं था, अब उन्होंने कहा कि आपको आधार कार्ड भी देना है, आपको नेशनलिटी भी बतानी है और आपका रिलेशनशिप आपस में मेंबर्स का भी रिलेशन बताना है, यदि हस्बैंड वाइफ है तो हस्बैंड वाइफ, ब्रदर है, सिस्टर है, जो भी रिलेशन है आपस में जितने भी ऑफिस ब्यूरर का उसका रिलेशनशिप आपको बताना है। तो ये चेंजेस उन्होंने डाले हैं। नहीं, उसमें एक वो एक स्टेटमेंट देना है, ये सारे के सारे वो स्टेटमेंट जो आपने सारे सेल्फ एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट मान लिए, क्या एनी कंट्रीब्यूशन वाज ट्रांसफर ऑफ द नॉन एफसीआरए रजिस्ट्रेशन, मींस आपने अब इन्होंने क्या चेंज किया, होता था एक एनजीओ जिसमें एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन है वो दूसरी किसी एनजीओ के साथ में काम कर सकता था और दूसरी एनजीओ जिसके पास एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन है उसके थ्रू काम करा लिया करता था। अब उन्होंने कह दिया बिल्कुल बंद कि अगर आपके पास में एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन है तो आप ही उस पैसे को खर्च करोगे, ऐसा नहीं है बीच में आप कोई मीडिएटरी के साथ में जो एनजीओ जो मीडिएटरी का काम कर रही है उसके साथ आप काम कर रहे हो, उन्होंने अब खत्म कर दिया, आपके पास में अगर एफसीआरए का फंड आया है तो आप उस पैसे को खर्च करेंगे डायरेक्टली टू एंड यूजर। तो इसलिए उन्होंने ये लिखा हुआ है कि आपने कोई पैसा किसी और दूसरी एनजीओ को तो ट्रांसफर नहीं कर दिया जिसके पास में एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन है, आपने पैसा फॉरेन कंट्रीब्यूशन किसी नॉन एफसीआरए रजिस्ट्रेशन को तो ट्रांसफर नहीं किया हुआ है,
एनी फंक्शनरी और एसोसिएशन हैज बीन प्रोसिक्यूटेड और कन्विक्टेड, आपके पास में जो की पर्सन है उनको किसी तरह का कोई कन्विक्टेड तो नहीं हुआ हुआ है, एनी असेट सीज आउट ऑफ द फॉरेन कंट्रीब्यूशन रजिस्टर्ड इन नेम ऑफ द अदर पर्सन ऑफ द एसोसिएशन, कि जो भी फिक्स असेट परचेज करनी है वो आपको एसोसिएशन के नाम से परचेज करनी है, एनी डोमेस्टिक कंट्रीब्यूशन हैज बीन क्रिएटेड एनी एफसी, आपने कोई डोमेस्टिक कंट्रीब्यूशन को एफसीआर में तो ट्रांसफर नहीं कर दिया, एनी एसोसिएशन एनी हैज रिसीव एनी फॉरेन कंट्रीब्यूशन टू अदर देन द डेजिनेटेड अकाउंट, मीन डेजिनेटेड अकाउंट वो होता है जो हम एफसीआरए में डिक्लेयर करते हैं कि इसी एफसीआरए अकाउंट में हमारा पैसा आएगा, तो यहाँ इनका कहने का मतलब है कि आपने और इसके अलावा किसी और अकाउंट में तो आपने पैसा ट्रांसफर नहीं किया है, द एसोसिएशन हैज यूटिलाइज फॉरेन कंट्रीब्यूशन टू एनी अदर पर्पस, आपने अदर पर्पस के लिए तो पैसा यूज नहीं किया, एसोसिएशन है इन्वेस्टमेंट एनी फॉरेन कंट्रीब्यूशन, अब इन्होंने क्या कर दिया कि एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस की 20% की कैपिंग कर दिया, 20% से ज्यादा खर्चा हम एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में नहीं कर सकते, तो उन्होंने यहाँ कह दिया द एसोसिएशन हैज मेड एक्सपेंडिचर ऑन एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस 20%, मतलब 20% से ज्यादा का तो आपको मीन सोल्ड आउट, क्योंकि लॉ ये कहता है यदि आपने कोई फॉरेन कंट्रीब्यूशन से कोई असेट खरीदी है जब आप उस असेट को बेचेंगे तो उस अमाउंट को आप एफसी फंड में ट्रांसफर करेंगे, डोमेस्टिक में नहीं, अगर करा हुआ है तो आप पे फिर लॉ का वॉल्यूशन हो जाएगा, वो आपकी एफसी कहलाएगा, मीन फॉरेन कंट्रीब्यूशन कहलाएगा, ये भी इन्होंने ला दिया, एनी फंड एफडी प्रोसीड सेम इशू के आपने एफसीआरए फंड से कोई एफडी बनवाई हुई है अब वो फिर एफडी फंड आपकी प्रोसीड हो जाती है मींस खत्म हो जाती है, उसका पैसा आपने किस अकाउंट में जमा कराए, एनी ऑर्गेनाइजेशन और एंटिटी नॉट बिलोंग टू एसोसिएशन, एसोसिएशन है यूटिलाइज इन फॉरेन कंट्रीब्यूशन आउटसाइड इंडिया, तो आपने क्या खर्चा किया हुआ है, ये सब काफी चीज उन्होंने दी हुई है, ये बेसिकली वो चीज है कि यदि आपने एफसीआरए एक्ट का वॉयलेशन का कोई वॉयलेशन किया हुआ है तो उन्होंने अब सारी चीज अपने आप मांग ली, आप खुद ही बताएंगे कि मैंने इस एक्ट का वॉयलेशन किया हुआ है, फिर जो आप जैसी आप फाइल करेंगे आपके पास में फिर पेनल्टी का एक नोटिस आ जाएगा कि आपने इस एक्ट में इस प्रोविजन में आपने इस बातों का वॉयलेशन किया हुआ है, इसकी इतनी पेनल्टी बनती है, आप पेनल्टी जमा कर, मीन्स अब सेल्फ असेसमेंट हो गया आपका, एफसी फोर का फॉर्म है अपने आप में, अब आज की डेट में सेल्फ असेसमेंट हो गया, आपको ऑफिस बेयरर सेल्फ असेसमेंट करके दे रहा है, हाँ मैंने इस एक्टिविटी का वॉल्यूशन किया हुआ है, तो ये काफी चीजें अब एफसीआरए का जिन ऑर्गेनाइजेशन के पास में एफसीआरए है उनको बहुत ही कॉन्शियसफुली काम करना पड़ेगा, पहले जैसा नहीं है, मॉनिटरिंग अब बहुत ज्यादा होने लगी है, एक एक चीज उनके पास में ऑनलाइन है, जिस एनजीओ ने कितना फंड लिया हुआ है, क्योंकि एक सेम उन्होंने नॉमिनेट किया हुआ है, एक जो भी एफसीआरए का फंड आ रहा है वो उनकी नॉलेज में है, कहां कहां पर आ रहा है, कहां कहां पर खर्च हो रहा है, पूरी पूरी मॉनिटरिंग है, तो इस चीज का ध्यान रखें जो भी एफसीआरए में प्रैक्टिस कर रहे हैं वायलेशन बिल्कुल ना हो। इन्होंने पहली बार ये चार्टर्ड बनाया है सीए के लिए, चार्टर्ड अकाउंटेंट एग्जामिंग द ऑडिट ऑफ एंड द रिलेवेंट बुक्स ऑफ अकाउंट एंड बिल वाउचर ऑफ एफसीआरए एसोसिएशन एंड प्रेजेंट ऑडिटेड अकाउंट विच आर सबमिटेड अपलोड ऑनलाइन टू द गवर्नमेंट, देयरफॉर दे आर ऑब्लिगेड टू कंडक्ट परफॉर्म एज वेल एज ए फॉरेंसिक ऑडिट, उन्होंने वर्ड डाल दिया कि आप ऐसे माने जैसे एक सीए एक फॉरेंसिक ऑडिट करता है, फॉरेंसिक ऑडिट का मतलब यह है कि सोर्सेस से लेके लास्ट एंड यूजर तक जो पैसा खर्च हुआ है वो प्रॉपरली हुआ है, ये फॉरेंसिक ऑडिट का उन्होंने बढ़ा दिया कि जो भी एफसीआरए का ऑडिट जो सीए कर रहे हैं वो इस हिसाब से कर रहे हैं जैसे एक फॉरेंसिक ऑडिट कर रहे हैं। अब हमें कुछ बातों को ध्यान में करना चाहिए जो हमें नहीं करना चाहिए, अगर हमने ये बात कर दी तो कहीं ना कहीं हम एफसीआरए के लॉ का वॉयलेशन कर रहे हैं, देखते हैं कौन कौन सी बातें जो हमें नहीं करनी चाहिए। डोंट मिक्स फॉरेन कंट्रीब्यूशन विद डोमेस्टिक रिसीव, मींस जो आपका एफसीआरए का डेजिनेटेड बैंक अकाउंट है वो अपने सेपरेट रखें, उसका जो भी आपने खर्चा किया हुआ है वो सेपरेट करें, जो भी खर्चा करना है एफसीआरए से रिलेटेड उसका चेक एफसीआरए के अकाउंट से ही दे,
मतलब दोनों फंडों को आपस में मिक्स ना करें, डोमेस्टिक फंड आपका अलग है, एफसीआरए का फंड आपका अलग है, डोमेस्टिक रिसीट आपकी अलग है, एफसीआरए की रिसीट आपकी अलग है, दोनों को मिक्स ना करें। ऐसा ना हो एक वेंडर से आपने 1000 की मशीन खरीदी तो 500 रुपए आपने एफसीआरए से दे दिए, 500 डोमेस्टिक से दे दिए, नो, दोनों बिल्कुल सेपरेट है, दोनों को सेपरेट ही मेंटेन करना है। नेक्स्ट, डोंट डेविएट द पर्पस ऑफ ग्रांट। जिस पर्पस के लिए आपको ग्रांट आई है, जिस पर्पस के लिए कंट्रीब्यूशन आपके पास में आया है, उसी पर्पस के लिए आपको खर्च करना है। डोंट डेविएट द पर्पस ऑफ ग्रांट, सेम ही है। डोंट एनकरेज कैश विड्रॉल। अब इन्होंने क्या कर दिया, कैश विड्रॉल पर रेस्ट्रिक्शन ला दिए, जैसे हम देखते हैं एनजीओ के केस में, वैसे तो सभी के केस में है, सेक्शन 40 का 10,000 की लिमिट इन्होंने दी हुई है कि 10,000 से ज्यादा का कैश का खर्चा यदि आप करते हैं तो पूरा का पूरा एक्सपेंडिचर आपका डिसअलाउड हो जाएगा और उस पर 30% का टैक्स लग जाएगा। तो जो भी आपको खर्चा करना है, कोशिश करें कि वो कैश में खर्चा ना हो। आप एफसी फंड को म्यूचुअल फंड और स्पेकुलेटिव एक्टिविटी में आप खर्च नहीं कर सकते। डू नॉट एक्सेप्ट फॉरेन हॉस्पिटैलिटी व्हाइल विजिटिंग अब्रॉड। डू नॉट ट्रांसफर एफसी फंड टू अदर एसोसिएशन। Do not utilize foreign contribution for administrative purpose exceeding 20%. Do not accept foreign contribution without prior permission or having a certificate of registration. Do not receive or utilize foreign contribution if certificate is seized and renewal. जब तक नहीं आ जाए तब तक नहीं हमें लेना चाहिए। Do not accept foreign contribution during suspension of FCRA. Do not accept foreign contribution to undisclosed bank account. Do not avail filing, do not avoid filing mandatory FC return in electronic form. ये यदि हमने बातों को ध्यान में रखना है कि हमें कौन कौन सी बातें नहीं करनी, ये सारी चीज है। अब आता है क्या क्या पेनल्टी provisions है। For accepting any hospitality in contravention of section 6, 10,000 की पेनल्टी है। The transferring any foreign contribution to any person contravention of section 7, 1 lakh or 10%. For accepting foreign contribution in contravention of section 11, 1 lakh or 10%. Non-reporting of prescribed or sources and manner of such remittance by bank, 1 lakh or 3%. Non-furnished of intimation of amount of each foreign contribution is 1 lakh or 5%. ये पेनल्टी प्रोविजंस आ गए। अब मैं ओवरऑल एक बार इसको एटे उसमें करता हूँ, उसके बाद में फिर क्वेश्चन आंसर सेशन लेते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि क्या मुझे एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। पहला क्वेश्चन, यदि मुझे लगता है कि मेरे अपने सोर्सेस हैं बाहर, मुझसे एफसीआरए का फंड आ सकता है, तो आपको लेना चाहिए। यदि अननेसेसरी अगर आपके पास में एफसीआरए का फंड नहीं आ रहा, केवल बाई शॉक की वजह से आप ले रहे हैं, तो नहीं लेने चाहिए। रीजन भी क्या है, क्योंकि अब इसकी जो जैसे इसका एनुअल रिटर्न की डेट है 31 दिसंबर, मैंने 31 दिसंबर को सपोज मैंने नहीं फाइल करा तो क्या होगा, इसमें पेनल्टी आती है नेक्स्ट डे से। अब वो भी पूरी पेनल्टी आती है, सपोज मेरे पास में फंड आ गए 10 लाख रुपए, 31 दिसंबर की ड्यू डेट थी, मैंने 31 दिसंबर को नहीं फाइल करा और मैंने फाइल करा 2 जनवरी को, तो 2 जनवरी को जैसे ही मैं फाइल करूंगा, फाइल करने से पहले आपके पास में पेनल्टी का कैलकुलेशन करके आपके पास में सिस्टम में आ जाएगा, क्योंकि सब चीज ऑनलाइन है। जो मैंने कंट्रीब्यूशन लिया है ड्यूरिंग द ईयर, उसकी इंफॉर्मेशन मुझे ऑलरेडी देनी पड़ती है क्वार्टरली, मंथली, जैसा भी सिस्टम होता है, और उनके पास में पूरी इंफॉर्मेशन है कि पूरे साल में आपने कितना कंट्रीब्यूशन लिया हुआ है, क्योंकि उन्होंने SBI से एक डेजिग्नेटेड बैंक अकाउंट से इन्फॉर्मेशन उनके पास में आई हुई है कितना आपने फॉरेन कंट्रीब्यूशन लिया हुआ है, और आपकी रिटर्न 2 दिन भी लेट हो गई तो 5% के हिसाब से आपको पेनल्टी जमा करानी ही पड़ेगी। उसका कोई सॉल्यूशन, कोई बचाव नहीं है। पहले पेनल्टी जमा कराएंगे, उसके बाद ही आपकी रिटर्न एक्सेप्ट होगी। तो फॉरेन कंट्रीब्यूशन का एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन हमें तभी लेना चाहिए जब लगता है कि बहुत हमें कंपल्सरी है, अननेसेसरी शॉक में ना लें। दूसरी बात आती है कि कुछ लोग, कुछ मेरे पास क्वेरीज आती है कि कुछ ने एफसीआरए रजिस्ट्रेशन अप्लाई कर दिया और अप्लाई के साथ साथ ही फॉरेन कंट्रीब्यूशन ले लिया।
अब अप्लाई तो कर दिया लेकिन उसका रजिस्ट्रेशन अभी नहीं आया, क्योंकि एफसीआरए के रजिस्ट्रेशन में आज की डेट में एक एक साल लग रहा है, एक एक वन वन ईयर, और कोई आप जाके वहां मिल भी नहीं सकते क्योंकि सारी चीज ऑनलाइन है। जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपके मेल एड्रेस पर आती है। जो भी अगर कोई कमी होगी आपके, जो जब हम रजिस्ट्रेशन करते हैं तो अपने में एक मेल एड्रेस देते हैं, उस मेल पर ही करस्पोंडेंस होती है। फिजिकल प्रेजेंस नॉट अलाउड इन एफसीआरए, इनकम टैक्स की तरह नहीं है। अगर कोई नोटिस आ गया, आप असेसिंग ऑफिसर के पास चले गए, मिल लिए, वहां परमिशन ही नहीं है, वहां आप जा ही नहीं सकते एमएचए में। तो इस चीज का भी हमें ध्यान में रखना है, जब तक एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपके हाथ में ना आ जाए, आप एफसीआरए का कंट्रीब्यूशन ना लें। तीसरी चीज है आप जो हमें अब इसमें ध्यान में रखनी है, वो जो अभी चेंजेस आए हैं, जो अभी सितंबर से चेंजेस आए, इनको जरा डीपली पढ़ लें। और किसी भी तरह का अगर, क्योंकि अब इसमें क्या रहता है कि ये जैसे स्टार्टिंग में बताया था एमएचए मिनिस्ट्री ऑफ होम्योपैथी के अंडर में आता है ड्यू टू द सिक्योरिटी सिस्टम, इंटरनल सिक्योरिटी सिस्टम। तो गवर्नमेंट में इसमें बड़े जो फेमा में जो प्रोविजन है, बड़े हार्ड प्रोविजन है इसमें। एक तो इसमें फाइनेंशियल पेनल्टी तो लगती है, साथ साथ कन्विक्टेड ऑफ प्रोसिक्यूशन का भी इसमें है, और सीधे जो इसमें क्राइम लाइबिलिटीज आती है, क्रिमिनल लाइबिलिटी आती है सीधे, और इसमें कहीं भी नॉन वेलेबल वारंट तुरंत इशू होते हैं, क्योंकि ये मैटर इंटरनल सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ है। तो इसमें जो भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो भी कंसल्टेंट हैं या जो भी आपके अपने क्लाइंट्स हैं, उनको बड़ा अवेयर होने की जरूरत है। ये सिंपल इनकम टैक्स के नहीं है कि आपने ट्वेल्व या कोई चलो किसी तरीका अगर वॉल्यूशन कर लिया है तो केवल आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रही है, इसमें सीधे क्रिमिनल लाइबिलिटीज होती है और सीधे नॉन वेलेबल वारंट इशू होते हैं। तो हमें इन सब चीजों का ध्यान में रखना है कि एफसीआरए के रजिस्ट्रेशन में अगर आपका क्लाइंट कह रहा है लें, नो डाउट फीस भी सही मिलती है इसमें, लेकिन उन सब चीजों को हमें भी क्लाइंट को बताना चाहिए कि भाई ये चीज है, आप ले तो रहे हो लेकिन ये वाइट एलिफेंट है, अगर आपके पास प्रॉपर यूज में आ रहा है तो आप लें। दूसरा, अब क्या है कि जब से मोदी गवर्नमेंट आई है 2014 के बाद में, ये लॉ बहुत इन्होंने स्टिक कर दिया है। मीन्स अभी जब ने स्टार्टिंग में देखा था कितने रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुए हैं, मोर देन 60% रजिस्ट्रेशन कैंसिल किए हुए इन्होंने, मतलब 50,000 में 16,800, मीन्स लगभग 32% केवल रजिस्ट्रेशन, 33% रजिस्ट्रेशन, मतलब 2/3 रजिस्ट्रेशन या तो कैंसिल हो गए या एक्सपायर्ड हो गए। आज ही मैं न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था कि जो एक पीआईएल लगी हुई थी 6,000 एनजीओ का, उन्होंने कहा जी ठीक है इनको किसी भी तरह की फॉरेन फंडिंग नहीं होगी, उन्होंने अथॉरिटी को लिख दिया कि ये जो 6,000 अथॉरिटी हैं ये एंटी नेशनल काम कर रही हैं, क्योंकि तो उनके रजिस्ट्रेशन अभी आपने देखा था मिशनरी ऑफ चैरिटी का, आपने सबका केस देखा पार्लियामेंट में भी उठा था कि उन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं दिया सेंट्रल गवर्नमेंट ने, बाद में फिर सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि उन्होंने टाइमली अप्लाइड नहीं किया। लोग क्या कहता है विद इन 6 months, मींस अगर मेरा एक्सपायर 31 मार्च को हो रहा है तो 30 सितंबर से पहले पहले मुझे अप्लाई करना है बिफोर 6 months। यही सेम प्रोविजन अब इनकम टैक्स में भी आ गए, नए लॉ में जो हमने रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल कराए हैं 12AB में, वो इसकी वैलिडिटी 5 साल की है और 6 महीने पहले ही हमें दोबारा रिन्यूअल फाइल करना है। तो अब चीजें बड़ी टाइट होती जा रही है। गवर्नमेंट की तरफ से क्या है कि अब गवर्नमेंट ने अब इसके लिए ऑल्टरनेट निकाल दिया कि आपको सीएसआर निकाल दिया, मींस जो भी आपको फंड लेना है वो आप सीएसआर से लो, क्योंकि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के निगाह में है कि फॉरेन फंडिंग से देश का भला नहीं हो सकता, वो पैसा प्रॉपरली यूज नहीं हो रहा, वो पैसा कहीं ना कहीं एंटी नेशनल टेरर, एंटी पॉलिटिकल, ये सब उस चीजों में यूज आ रहा है। तो गवर्नमेंट उसको रेस्ट्रिक्टेड कर रही है किसी ना किसी लॉ से, किसी ना किसी प्रोविजन से, कहीं ना कहीं कैंसिलेशन से। तो अब इन सब चीजों का ध्यान में रखें। और नाउ मैं आप चाहूंगा क्वेश्चन आंसर सेशन ले लें, क्योंकि वो ज्यादा जरूरी है क्वेश्चन आंसर का। जो मैंने अपने डेलीवेशन में था, कोशिश ये की है कि सम अप करके आपके सामने मैं प्रेजेंट करूं। अब किसी तरह के कोई क्वेश्चन है तो आई रिक्वेस्ट टू अनुज जी, तो प्लीज टेक योर क्वेश्चन आंसर सेशन। यस श्योर, थैंक यू सो मच मित्तल साहब, इट वाज रियली अ डिटेल्ड कवरेज। और जैसा कि मैंने इनिशियली बताया था कि एफसीआरए के लिए सबसे ज्यादा, बल्कि एफसीआरए क्या किसी भी
प्रोविजन के लिए हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी होता है कि पहले एलिजिबिलिटी क्या है, और जो आपने बताया कि क्या चीजें करनी चाहिए क्या नहीं करनी चाहिए, सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट था इस सेशन का इम्पोर्टेंट पार्ट था कि अगर कुछ लोग तो जैसे आपने बताया शॉक में ले लेते हैं कि FCRA का रजिस्ट्रेशन ले लो, तो उनके लिए बड़ी मुसीबत हो जाती है आगे आने वाले टाइम पे। कभी अगर कंप्लायंस मिस हुआ तो नॉन कंप्लायंस की कॉस्ट बहुत ज्यादा हो जाती है। तो काफी अच्छी डिटेल आपने चर्चा की सर, अब हम एक बार डिस्कस करेंगे क्वेश्चन एंड आंसर। सो इंद्रजीत एक बार आप सारे क्वेश्चंस को रीड कर लीजिए सो दैट एक एक करके हम डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि तो मेरा पर्पस रहता है कि क्वेश्चन आंसर ज्यादा रखें, इसलिए मैं डिलीवरी प्रैक्टिकली डिस्कस हो जाएगा। यस ओके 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 अनिरुद्ध, सो लेट मी स्टार्ट फ्रॉम द लास्ट वन। Is NGOs who file PIL in court are really anti-national? देखिए जी क्या है, जैसे मैंने बताया था कि 2014 के बाद मोदी गवर्नमेंट जब आई है तो कहीं ना कहीं इनके दिमाग में ये था, है भी और उसमें ये वर्किंग भी कर रहे हैं कि FCRA से पैसा जो आ रहा है इंडिया में आ रहा है वो कहीं ना कहीं नेशनल एंटी नेशनल यूज हो रहा है कहीं ना कहीं। अब आपने देखा होगा कि 2014 से पहले जितनी भी बिग बिग प्रोजेक्ट लगते थे, चाहे वो अपने बिहार में देखा, चाहे झारखंड में देखा, चाहे उत्तरांचल में देखा, कोई ना कोई बड़ा प्रोजेक्ट आता तो लोकल एक एनजीओ आके खड़ी हो जाती है। खड़ी होने के बाद में वो कहीं ना कहीं जो लोकल लोग हैं उनको भड़काना शुरू करके और फिर कहते हैं साहब ये इस प्रोजेक्ट से हमारा हमको हटा रहे हैं, हमको ये ऐसा कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये सब चीज थी। तो अभी क्या हुआ था, PIL भी लगी थी गवर्नमेंट के अंगेंस्ट में PIL भी कुछ लोगों ने फाइल की थी। उन्होंने कहा था नहीं जी जो FCRA का बाई प्रोविजन है आप उसका वॉयलेशन कर रहे हैं और कहीं ना कहीं आप उसको अवॉइड कर रहे हैं। तो कल ही हाई सुप्रीम कोर्ट की एक वाई हुई है, उन्होंने कहा 6,000 जो NGO ने जो एक कंबाइंड प्ली लगाई PIL लगाई थी उसमें दिया हुआ, उन्होंने कहा कि इन 6,000 लोगों को FCRA का फंड नहीं मिलेगा, सस्पेंड कर दिया, बोले नहीं मिलेगा, और अथॉरिटी को बोला FCRA को आप इनकी इंक्वायरी भी कराइए। तो अल्टीमेटली क्या PIL जो लगती है वो ज्यादातर गवर्नमेंट के अंगेंस्ट में ही लगती है सुप्रीम कोर्ट में, वो फेवर में नहीं लगती, होता पब्लिक इंटरेस्ट है लेकिन लगती गवर्नमेंट के अंगेंस्ट में। ओके एक क्वेश्चन सर किसी ने पूछा था कि FC4 और FCRA एनुअल रिटर्न, ये FC4 फॉर्म क्या होता है सर? आई थिंक FC4 ही एनुअल रिटर्न का ही फॉर्म है, एनुअल रिटर्न का ही फॉर्म है। ओके एक क्वेश्चन आ रहा है, FCRA मैंडेटरी है क्या अगर आपको CSR फंडिंग लेनी है फॉरेन कंपनी से? नहीं, अब मैं बता देता हूँ क्या रहता है कि CSR हमेशा डोमेस्टिक कंपनी देगी, CSR फॉरेन कंपनी नहीं देगी। पहली बात, CSR जो है जो इंडियन कंपनी एक्ट 2013 में रजिस्टर्ड हो, ठीक है, चाहे वो फॉरेन कंपनी भी हो सकती है लेकिन अगर कंपनी एक्ट 2013 में रजिस्टर्ड है तो वो इंडियन कंपनी होगी। दूसरा, जो हम FCRA लेते हैं, जो हम ले रहे हैं वो यदि FC फंड है फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक फंड होता है, उसमें एलिजिबल उन्होंने क्राइटेरिया दे रखे हैं कि हम किस किस कंपनी से फंड ले सकते हैं। यदि कोई इंडियन कंपनी है या कोई सपोज फॉरेन कंपनी है और वो इंडिया में रजिस्टर्ड है और CSR दे रही है तो वो CSR परव्यू में आएगा, वो FCRA परव्यू में नहीं आएगा। ओके एक क्वेश्चन जो आपने थ्रेशोल्ड लिमिट का बताया था 15 लाख, तो उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि ये जो 15 लाख का अमाउंट है ये 1 साल के लिए है या 3 साल के लिए है? ये तीन साल का। और इसी साल का टोटल क्वेश्चन, इसी के साथ एक क्वेश्चन ये है कि ये जो 15 लाख 3 साल का देखना है तो जो कंपनी के एडमिन एक्सपेंसेस या बेसिक एक्सपेंसेस होते हैं क्या उन पे जो एप्लीकेशन हुआ उसको भी इंक्लूड किया जाएगा या नहीं किया? इसमें इन्होंने ये लिखा हुआ है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर छोड़कर और रियल टर्म में आपने उस पैसे को चैरिटी में खर्च कराया। ओके चैरिटी में खर्च होना चाहिए लेकिन अब उसमें एक एडमिन की कैपिंग भी है 20%, मीन्स 15 लाख का 20% आप एडमिन में खर्च कर सकते हो, रिमेनिंग 12 लाख रुपए आपको चैरिटी में खर्च करना ही पड़ेगा फॉर द कैलकुलेशन ऑफ 50 लाख। ओके फाइन सर। एक नितेश गोयल जी का क्वेश्चन है, ड्यू टू एनी वॉयलेशन इफ पेनल्टी लेवीड कैन वी पे पेनल्टी फ्रॉम फॉरेन कंट्रीब्यूशन? नो, फॉरेन कंट्रीब्यूशन का पैसा आप केवल चैरिटी में खर्च कर सकते हो, वॉयलेशन ऑफ लॉ में जो आप पेनल्टी आपने खर्च की है
वो चैरिटी नहीं है। Okay, वो आपको डोमेस्टिक फंड से ही जमा करनी पड़ेगी। राइट राइट राइट। एक तो उसी के नॉन यूटिलाइजेशन है, उसी की वजह से तो आपको पेनल्टी लगी है, और उसी को आप यूज करेंगे अगेंस्ट करेंगे। जी, एक क्वेश्चन निहारिका जी का आ रहा है, व्हाई शुड अ पर्सन गो फॉर एफसीआरए व्हेन फॉरेन टैक्स रेट इज हाई देन इंडियन टैक्स रेट, यूज ऑफ एफसीआरए, व्हाट इज यूज? एफसीआरए जो मिलता है वो मिलता है डोनेशन के लिए, कॉमर्शियल ट्रांजेक्शंस के लिए नहीं मिलता। अगर मैं कोई चीज एक्सपोर्ट कर रहा हूँ तो उसके लिए एफसीआरए थोड़ी नहीं लूंगा, उसके लिए मैं लूंगा आईसी, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट कोड। एफसीआरए प्योरली मिलता है जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन देता, कंट्रीब्यूशन मीन डोनेशन, फॉरेन डोनेशन यदि आपको रिसीव कर रहे हैं, अगर फॉरेन डोनेशन वो एनआरआई से रिसीव हो रहा है तो वो एफसीआरए के प्रव्यू में नहीं आता। फॉरेन डोनेशन जो नॉन रेसिडेंट पर्सन से मैं रिसीव कर रहा हूँ और एज ए एनजीओ एनपीओ, तभी मुझे एफसीआरए का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, अदरवाइज नहीं। ओके फाइन। गौरव जी क्वेश्चन कर रहे हैं, इन केस ऑफ सेक्शन 8 कंपनी आल्सो कंडीशन ऑफ पास्ट 3 ईयर रिकॉर्ड इज अप्लाई फॉर रिसीविंग फॉरेन कंट्रीब्यूशन? नहीं, अगर सेक्शन 8 कंपनी आपकी 3 साल पुरानी है और 15 लाख से ज्यादा का आपने अप्लाई किया हुआ चैरिटेबल पर्पस में, तो यू आर एलिजिबल फॉर अप्लाइड फॉर रजिस्ट्रेशन। ओके, तो आप चाहे एनजीओ के फॉर्म में हो या ट्रस्ट के फॉर्म में या सेक्शन 80 के एट कंपनी के फॉर्म में हो, किसी भी फॉर्म में आप होंगे, अगर आपको एफसीआरए के लिए अप्लाई करना है तो आपको 3 साल और 15 लाख का जो क्राइटेरिया है वो फुलफिल करना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा। क्योंकि क्या होता है, जब हम एफसीआरए का फॉर्म भरते हैं तो उसमें आता है आपकी डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कब की है, उसमें कॉलम आता है कि आपने पिछले 3 साल में कितना चैरिटी में खर्च किया हुआ है। यदि आप 14 लैंग लिख देंगे वो आगे फॉर्म प्रोसेस ही नहीं होगा। प्रायर परमिशन के लिए क्या रहता है कि सबसे पहले जब मैं प्रायर परमिशन के लिए अप्लाई करता हूँ तो सबसे पहले मुझे एक प्रोजेक्ट बनाना पड़ता है, जो डोनर होता है उससे एक लेटर लेना पड़ता है कि साहब मैं इस फंडिंग के लिए, इस प्रोजेक्ट के लिए आपको फंड दूंगा। वो प्रायर परमिशन में मुझे वो लेटर एनक्लोज करना पड़ता है और उसकी टाइम बाउंडेशन मुझे देनी पड़ती है, ये प्रोजेक्ट में 3 साल के लिए करूंगा, 4 साल के लिए करूंगा, उसमें पूरा प्रोजेक्ट बनके फिर फंडिंग के साथ में डोनर का लेटर भी लगाना पड़ता है कि ये डोनर है जो मुझे पैसा देगा। Okay. उसके बाद ही मुझे प्रायर परमिशन मिलती है। नो डाउट प्रायर परमिशन की टाइम मुझे जो एक्सेप्टेंस लिमिट है वो जल्दी मिल जाता है, मुझे 2-3-4 महीने में मिल जाता है। एक केस है सर, इफ अ इंडियन पर्सन अटेंड सिटीजनशिप ऑफ सम अदर कंट्री बट ही कंटिन्यू टू होल्ड हिज बैंक अकाउंट इन इंडिया एंड ही हैज गिवन द कंट्रीब्यूशन फ्रॉम इंडियन इंडियन बैंक अकाउंट, सो वेदर इट वुड बी क्लासिफाइड एज फॉरेन कंट्रीब्यूशन और इंडियन कंट्रीब्यूशन और डोमेस्टिक कंट्रीब्यूशन? देखिए, अगर उसके देखो मैं बताऊं इसके साथ में रीजन क्या है, आप एक थोड़ा सा जनरल वे में सोचेंगे कि ये एक नॉन रेसिडेंट बंदा पर्सन है, एक इंडियन रेसिडेंट है, इंडियन रेसिडेंट का मतलब एनआरआई है, तो एनआरआई वाला जो आपको फंड देगा वो कम से कम कंट्री के भले के लिए देगा, उसका कुछ ना कुछ एक इमोशंस है कि मैं चलो मैं अपने कंट्री के लिए कुछ करूं, है ना, तो इसलिए उन्होंने कह दिया एनआरआई है, एनआरआई का मतलब इंडियन पासपोर्ट है आपके पास, तो आप फंड दे सकते हैं। और नॉन रेसिडेंट होगा उसको क्या स्वार्थ होगा कि आपके कंट्री का डेवलपमेंट हो, तो इसलिए उन्होंने वहां रेस्ट्रिक्टेड किया हुआ है कि नॉन रेसिडेंट देगा उसका मतलब एफसीआरए का फंड हो गया, और एफसीआरए का मतलब है पूरी कंट्रोलिंग एफसीआरए के पास, एमएचए के पास में है कि वो पैसा क्यों दे रहा है और कहां यूज हो रहा है। ओके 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 फाइन सर। निश्चित जी पूछ रहे हैं, ड्यूरिंग द क्राउड फंडिंग इफ वी रेज मनी फ्रॉम इंटरनेशनल अकाउंट एंड द प्लेटफॉर्म ट्रांसफर इट इनटू पर्सनल अकाउंट ऑफ द ट्रस्टी, so would this be an issue and what things need to be taken care of in this situation? देखिए, जो भी फंड चाहे क्राउड फंडिंग चाहे इंटरनेशनल आ रही हो या नेशनल आ रही हो, सबसे पहले आपको एनजीओ के अकाउंट में ही लेना चाहिए, क्योंकि तभी वो माना जाएगा आपका डोनेशन। आपने पर्सनल ले लिया तो दो लोग के वॉयलेशन, एक तो फेमा का वॉयलेशन हो जाएगा, एक एफसीआरए का वॉयलेशन हो जाएगा, और दोनों बड़े क्रिटिकल है, दोनों में बड़ी जो पेनल्टीज है प्रोसिक्यूशन से वो बहुत हार्ड है। इसलिए जो भी पैसा लेना है वो एनपीओ इंस्टीट्यूशन के नाम के अकाउंट में ही आना चाहिए, ट्रस्टी अपने पर्सनल में लेता है, दिस इज वायलेशन, प्योरली वायलेशन ऑफ द लॉ, और स्पेसिफिकली वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ही आना चाहिए।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आना। अब तो क्या रहता है मैं आपको बताऊं, जैसे ही फॉरेन फंड आता है कहीं से भी आपका आएगा तो जिस बैंक में आएगा बैंक वाला तुरंत आपको फोन करेगा, एक हमसे डिक्लेरेशन भी लेता है कि ये जो फंड आया है वो आप किस पर्पस के लिए यूज करोगे, इतनी तक अप लेता है, एक एक ट्रांजेक्शन की डिक्लेरेशन लेता है। जी, तो डायरेक्टली अगर किसी ने डोनर ने डायरेक्टली ट्रांसफर कर दिया पैसा तो वो जब तक आपसे डिक्लेरेशन नहीं ले लेगा तब तक वो आपके अकाउंट में क्रेडिट नहीं करेगा, वो पड़ा रहेगा, होल्ड करके रखेगा, होल्ड पर डाल देते हैं। ओके, ये क्वेश्चन सर आ रहा है, कैन वी मेक अ सेल ऑफ प्रोडक्ट टू इंटरनेशनल क्लाइंट एज अ ट्रस्ट, डज दैट आल्सो कम अंडर एफसीआरए? सर देखो क्या होता है, जो भी आप कॉमर्शियल एक्टिविटी कर रहे हैं, सेल तो कॉमर्शियल एक्टिविटी हो गई, तो कॉमर्शियल एक्टिविटी हो गई और उसके अगेंस्ट में आप कंसिडरेशन ले रहे हो, तो जब कंसिडरेशन, जब सेल चाहे आप सर्विस का सेल करें या गुड्स की सेल करें तो वो तो जीएसटी के दायरे में आ गई अल्टीमेटली। तो फॉरेन कंट्रीब्यूशन में आप चैरिटी कर रहे हैं, आप कोई सेल नहीं कर सकते। ओके फाइन, एक क्वेश्चन सर है कि किसी ने एनजीओ को रजिस्टर करवाया अंडर सोसाइटी एक्ट, अब ओके वो कह रहे हैं कि क्या हम इसको पब्लिक ट्रस्ट में भी रजिस्टर करवा सकते हैं किसी और स्टेट में? देखिए सर, सोसाइटी जो होती है वो 1860 में रजिस्टर्ड होती है, दो तरह की होती है, सेंट्रल लेवल की और स्टेट लेवल। सोसाइटी अपने आप में इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन है, आपको यदि सोसाइटी है सपोज आपकी दिल्ली में रजिस्टर्ड है, ठीक है, नाम आपका ऑलरेडी है, आप चाहते हैं उसको मैं ऑल इंडिया करा दूं, तो ऑल इंडिया के लिए जो ऑल इंडिया के जो रिक्वायरमेंट है वो आप फुलफिल कर लें, फुलफिल करने के बाद कहीं भी आप काम कर सकते हैं। ट्रस्ट जो होता है वो ऑलरेडी ऑल इंडिया लेवल का होता है हमेशा, आप दिल्ली में रजिस्टर्ड करा के आप चेन्नई में भी काम कर सकते हैं, मद्रास में भी काम कर सकते हैं, कहीं भी काम कर सकते हैं, वाट एवर, तो कहीं कोई इशू नहीं है। कंपनी भी हमेशा ऑल इंडिया लेवल की होती है। दूसरी क्या होता है, सोसाइटी को आप कंपनी में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन ट्रस्ट को ना तो सोसाइटी में कन्वर्ट कर सकते हैं ना सेक्शन 8 की कंपनी में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके ओके सर, देन वन क्वेश्चन इज कमिंग, इज देयर एनी कोरिलेशन बिटवीन सीएसआर फंड एंड एफसीआरए? इसके साथ एक क्वेश्चन है कि अगर कोई इंडियन कंपनी है उसकी फॉरेन कई सारी सब्सिडरीज हैं उस इंडियन कंपनी की, एंड ओवरऑल जो इंडियन कंपनी है उसको 2% की स्पेंडिंग करनी है, और वो 2% की स्पेंडिंग में से कुछ पार्ट जो है वो फॉरेन सब्सिडी ने अगर दे दिया तो क्या वो सीएसआर में काउंट होगा या एफसीआरए में काउंट होगा? देखिए जो जो कैलकुलेशन किया जाता है वो हर एक कंपनी का इंडिविजुअल किया जाता है। अगर एक कंपनी होल्डिंग कंपनी है उसकी 50 सब्सिडरी है तो वो 50 सब्सिडरी का कैलकुलेशन अलग अलग होगा सबका, ऐसा नहीं कि होल्डिंग कंपनी ने खर्च कर दिया बेनिफिट सब्सिडरी को मिल गया, ये नहीं है। ईच कंपनी जो इंडियन 2013 कंपनी एक्ट में रजिस्टर्ड है यदि इसकी एलिजिबिलिटी 2% की बनती है तो वही कंपनी खर्च करेगी, वो किसी सब्सिडरी और अपनी होल्डिंग कंपनी से खर्च अगर करती है इट इज नॉट एलिजिबल। राइट, सो स्पेंडिंग एंड क्राइटेरिया वुड बी सीन ऑन स्टैंड अलोन बेसिस इंस्टेड ऑफ लुकिंग फॉर द कंसोलिडेशन। यस। वन क्वेश्चन इज कमिंग फ्रॉम मनिका अरोड़ा, सर टुडे माय ट्रस्ट रिसीव फ्रॉम फॉर्म 10 एसी एंड हियर टाइम पीरियड इज मेंशनड 5 ईयर, सो कैन यू प्लीज कंफर्म अबाउट that for 12A, is that valid yes. for 5 year because this is certificate it's mentioned for 5 year? Yes, देखिए अभी जो renewal file किया था हमने form number 10A में section 12AB में, अब उसकी validity 5 साल की है, तो जो आपके पास में 10AC 12AC का जो certificate आया है वो सही है, उसमें यदि नीचे 5 साल लिखा हुआ है तो आपके 5 साल के लिए है, अगर वो 3 साल लिखा हुआ है तो वो provisional। और आपको 5 साल खत्म होने के 6 महीने पहले आपको रिन्यूअल के लिए फिर अप्लाई करना, रिन्यूअल के लिए अप्लाई करना है, तब उसके लिए फॉर्म नंबर 10AB फाइल होगा, अभी 10A फाइल हो रहा है, फिर फॉर्म नंबर 10AB फाइल होगा। राइट राइट राइट, एक क्वेश्चन सर आ रहा है मिस्टर अब्दुल का, इज देयर एनी स्पेसिफिक प्रोविजन ऑन रिलीजियस ट्रस्ट अंडर एफसीआरए? देखिए एफसीआरए का मैंने आपको बताया था कि कौन अप्लाई कर सकता है, ये कल इकोनॉमिक एजुकेशन रिलीजियस एंड सोशल, नो इशू, यू कैन अप्लाई। ओके, सो रिलीजियस एक्टिविटीज के लिए भी उसका यूज किया जा सकता है? यस कर सकते हैं। ओके सर, वन थिंग आई वांट क्लियरेंस ऑन, इफ माय एनजीओ इज रजिस्टर्ड शुड आई गेट इट रीरजिस्टर्ड अगेन फॉर दिस मार्च इवन इफ द रजिस्ट्रेशन इज नॉट एक्सपायर्ड? ऐसा तो कुछ नहीं है, आपके पास 5 साल का पीरियड है।
लॉ में जो आया था वो इनकम टैक्स में अभी जो आया हुआ वो ये आया, वो जो भी पुराने एनजीओ हैं जिसके पास में 80G का, 12A का, 12AA का, सेक्शन 35 का या 1023C का, जितने भी एनजीओ जिनके पास में ये रजिस्ट्रेशन है उनको दोबारा से अप्लाई करना है। नया जो अप्लाई मिलेगा वो 5 साल के लिए मिलेगा, दैट इज एंड। और सबके लिए फॉर्म नंबर 10A फाइल होगा। फॉर्म नंबर 10A दो फाइल होंगे, 80G के लिए अलग अप्लाई होगा, 12A के लिए अलग अप्लाई होगा। पहले 12A के लिए अप्लाई होगा, उसके बाद फिर 80G के लिए अप्लाई होगा, और दोनों को सेपरेट फॉर्म ही फाइल करने हैं। उनकी वैलिडिटी 5 साल की होगी रिन्यूअल की। ओके ओके। एक क्वेश्चन परमिंदर कौर जी का है कि अगर हमारा जो इंस्टीट्यूशन है या ऑर्गेनाइजेशन है अगर उसे 3 साल पूरे नहीं हुए हैं तो क्या कोई तरीका है कि 3 साल से पहले भी हम FCRA का रजिस्ट्रेशन करवा पाए? हाँ, आप केवल प्रायर परमिशन वाला कर सकते हैं। और प्रायर परमिशन का मतलब है आपका प्रोजेक्ट, एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए पैसा ले सकते हैं, वो प्रोजेक्ट जैसे ही आपका खत्म हो जाएगा उसकी वैलिडिटी, उसकी कंप्लीशन पर खत्म हो जाएगा, फिर आपको दोबारा से रेगुलर के लिए फाइल करना पड़ेगा। ओके ओके। और कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो है वो भी FCRA के लिए अप्लाई कर सकता है? यस, कर सकता है, क्योंकि चैरिटेबल एक्टिविटी की डेफिनेशन में एजुकेशन भी आती है। तो काफी एजुकेशन जो इंस्टीट्यूशन है वो FCRA अप्लाई करते हैं, उनको मिलता है, कहीं कोई इशू नहीं है किसी भी। ओके। एक अमित गोयनका जी का क्वेश्चन है, ये कह रहे हैं विद फेमा एंड फेरा बोथ एक्ट आर लायबल, टू होम फेमा इज एप्लीकेबल एंड टू होम फिर FCRA इज एप्लीकेबल? देखो, फेमा आता है वो आता है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट फेमा, और फेरा केवल आता है केवल एनजीओ के लिए। तो फेमा में तो जो यदि मैं कोई कॉमर्शियल एक्टिविटी कर रहा हूँ वो फेमा में कवर होगी, यदि कोई वॉयलेशन या कोई मैं एनपीओ के केस में करता हूँ वो फेरा में कवर होगी, वो उतारता सेपरेट। ओके। नितेश जी का क्वेश्चन है, इफ एनी मेंबर ऑफ ट्रस्ट और सोसाइटी इज नॉन रेजिडेंट और फॉरेन नेशनल, डज इट अफेक्ट रेजिडेंशियल स्टेटस ऑफ ट्रस्ट और एनजीओ, एंड एनी कंट्रीब्यूशन गिवन बाय सच पर्सन विल बी नॉर्मल कंट्रीब्यूशन और फॉरेन कंट्रीब्यूशन? यस, FCRA में यदि आपके की पर्सन में कोई फॉरेन नेशनल है तो FCRA का रजिस्ट्रेशन वो नहीं देंगे। ओके ओके। वो नहीं देंगे, उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड क्लियर कर दिया कि आपके की पर्सन में कोई फॉरेन नेशनल है तो आपको FCRA का रजिस्ट्रेशन नहीं मिलेगा। जबकि जब हम शुरू में फॉर्म फाइल करते हैं ना, तो फॉर्म फाइल करते हैं तो जितने भी की पर्सन है उनसे एक एफिडेविट मांगा जाता है कि आपकी नेशनलिटी क्या है। आपने जैसे ही लिखेंगे उसका आधार कार्ड मांगा जाता है, उसका पैन कार्ड दिया जाता है, उसका एड्रेस प्रूफ दिया जाता है, वो एक एफिडेविट देता है कि मैं इंडियन सिटीजन हूँ। इट मींस नटसेल में यदि कोई फॉरेन सिटीजन है, फॉरेन सिटीजन मीन नॉट इंडियन, तो वो FCRA अगर की पर्सन है तो उसको फिर FCRA का रजिस्ट्रेशन नहीं मिलेगा। एक क्वेश्चन सर पूछा जा रहा है, लास्ट क्वेश्चन है, जो FC4 एनुअल रिटर्न के लिए होता है, सो FC4 जो हम फॉर्म फाइल करते हैं उसमें जो यूटिलाइजेशन हमें फॉरेन कंट्रीब्यूशन का दिखाना होता है तो उसमें एडमिन कॉस्ट हम इंक्लूड करेंगे या नहीं करेंगे? आई बिलीव सेपरेट करेंगे। उसमें क्या रहता है, जो एनडी जो एक CA सर्टिफिकेट देता है कि आपने फॉरेन फंड का यूटिलाइजेशन कितना हुआ, अब उसमें 20% की कैपिंग है, वो अलग से दिखाते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन में इतना हुआ, चैरिटी में इतना हुआ, यदि वो 20% से ज्यादा है तो आपका वॉयलेशन हो जाएगा। ओके, सो I don't think any more questions are there. लगभग questions हमने cover कर लिए हैं। किसी participants का अगर कोई और question है आप पूछना चाहते हैं directly तो आप अभी अपने mic को unmute करके directly भी question को पूछ सकते हैं मित्तल जी के साथ। और considering today is the last day, तो अगर आपका कुछ feedback भी हो so we are most welcome। और मैं तहे दिल से धन्यवाद करूंगा मित्तल साहब आपका, बहुत पेशेंटली और बहुत अच्छे तरीके से आपने सारी क्वेरीज का फर्स्ट डे और आज बहुत अच्छे तरीके से आपने क्वेरी का सलूशन दिया। और काफी प्रैक्टिशनर भी हमारे साथ जुड़े हैं तो क्वेश्चंस को देख के मुझे समझ में आ रहा था कि जो लोग प्रैक्टिस करते हैं वो अपने सारी क्वेरीज